हे गाइस, अभी बज रहे हैं शाम के 6 और हम जा रहे हैं आइकिया। और अभी अगर आप देखें बाहर तो बाहर हो रहा है थोड़ा थोड़ा स्नो स्टॉर्म। आज सैटरडे है, वीकेंड है, तो बाहर निकलने वाला इतना मौसम नहीं है, बट फिर भी हम जा रहे हैं कुछ काम से आइकिया। लेट मी शो यू हाउ इट लुक्स आउटसाइड। ये हो रहा है बाहर स्नो स्टॉर्म, यू कैन सी। रीच्ड आइकिया। ये तो मैंने शॉपर्स ड्रग मार्ट पे भी देखा है। My new venture. Issue. दे रहा हूँ। गाइस, हम लोग घर आ गए हैं और हम लोग आज आइकिया से थोड़ा बहुत सामान लाए हैं जो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये है लैंप, इतना कॉम्पैक्ट दिया हुआ है, इस तरीके का हुआ, इस शेप का। लाए ये घड़ी, लाई हूँ कॉफी मग अपने लिए, ये है तौलिया, ये सोप डिस्पेंसर है, लिंट रोलर, नाइफ शार्पनर। That's it guys, मिलती हूँ आपको नेक्स्ट व्लॉग में।